नमस्कार, मेरा नाम है देवांशु तिवारी और आप देख रहे हैं देवभूमि का लोकप्रिय चैनल लाइव उत्तराखंड। दोस्तों, ट्रेनों में कई तरह के हॉर्न बजाए जाते हैं। कभी कभी ट्रेन में लंबा हॉर्न बजता है तो कभी रुक रुक कर हॉर्न बजाया जाता है। ट्रेनों के हॉर्न का भी एक मतलब होता है, जो आज हम आपको अपनी स्पेशल रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं। आइए जानते हैं ट्रेन के हर एक हॉर्न का आखिर क्या होता है मतलब। क्या आप जानते हैं कि ट्रेन में बजाए जाने वाले हॉर्न का भी अलग मतलब होता है? रेलवे में 9 तरह के हॉर्न बजाए जाते हैं। आज हम आपको इस बारे में बताने जा रहे हैं। एक शॉर्ट हॉर्न, इसका मतलब है ट्रेन यार्ड में आ गई है और उसकी सफाई का समय हो गया है। 2 शॉर्ट हॉर्न, इसका मतलब ट्रेन चलने के लिए तैयार है। 3 शॉर्ट हॉर्न, इसका मतलब है लोको पायलट का कंट्रोल इंजन से छूट चुका है। 4 शॉर्ट हॉर्न, इसका मतलब है कि ट्रेन में तकनीकी खराबी आ चुकी है और ट्रेन आगे नहीं जा सकती है। 2 छोटे और एक बड़ा हॉर्न, ऐसा हॉर्न 2 स्थिति में बजाया जाता है, या तो किसी ने चेन पुलिंग की है या फिर गार्ड ने वैक्यूम प्रेशर ब्रेक लगाया है। लंबा बजने वाला हॉर्न, अगर ट्रेन लगातार हॉर्न बजा रही है तो इसका मतलब है वो प्लेटफॉर्म पर नहीं रुकेगी। 2 बार रुक रुक कर बजने वाला हॉर्न, ये हॉर्न किसी क्रॉसिंग के करीब आने पर बजाया जाता है। 2 लंबे और एक छोटा हॉर्न, ऐसा हॉर्न तब बजाया जाता है जब ट्रेन अपना ट्रैक चेंज करती है। 6 बार छोटे हॉर्न, ऐसा हॉर्न तब बजाया जाता है जब लोको पायलट को किसी तरह के खतरे का आभास हो जाता है। दोस्तों, आपने अभी तक जान लिया होगा कि ट्रेनों में बजाए जाने वाले हॉर्न का क्या मतलब होता है। दोबारा आप कभी भी रेलवे स्टेशन जाएं या फिर ट्रेनों को अपने पास से गुजरता हुआ देखें तो एक बार जरूर ध्यान दीजिएगा कि ये ट्रेनों में जो हॉर्न बज रहा है उसका आखिर क्या मतलब है। देखते रहें लाइव उत्तराखंड, ऐसी ही रोचक जानकारी हम आपके पास लाते रहेंगे हमारे मनपसंद चैनल लाइव उत्तराखंड पर। लाइव उत्तराखंड, खबरें उत्तराखंड की।